मैं अम्बाला कैंट से लोकल ही हूँ और मैं अपने पेशेंट को यहाँ पर लेकर आया हूँ। मेरे पेशेंट की एकदम खांसी, गला खराब, जुकाम वगैरह हो गया उसको बहुत 3-4 दिन से। तो जुकाम ही था हल्का हल्का, फिर खांसी होगी और चेस्ट में इन्फेक्शन होगी। और ये सब मेरे ख्याल मुझे लगता है कि ये जो मौसम बदल रहा है ना, ये मौसम बदलने की वजह से सारा कुछ हो रहा है। मौसम एक बार न्यूट्रल हो जाएगा ना, ठीक हो जाएगा तो कुछ नॉर्मल होना शुरू हो जाएगा। बट फिलहाल तो मौसम की वजह से बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन हो रहे हैं। डॉक्टर को दिखा लिया है? हाँ जी, डॉक्टर को दिखा लिया है, मेडिकेशन डॉक्टर ने शुरू कर दी है। तो होप कि मेरा पेशेंट जल्दी ठीक हो जाएगा।